गिलगित बल्तिस्तान में ग्लेशियर्स का पिघलाव जारी है। दरियाओं में पानी के बहाव में इजाफे से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। गिजर में गर्मी बढ़ते ही दरियाए गिजर में पानी के बहाव में इजाफा हो जाता है। गिजर की तहसील यासीन में पानी के कटाव से रोड को नुकसान पहुंचा, जिसकी वजह से इलाके का ज़मीनी राब्ता भी मुनक़ता हो गया है। सयाहों के साथ मुसाफिरों और तलबा और तालिबात को भी मुश्किलात का सामना है।